वो फरमाते हैं मक्का में एक शख्स का इंतकाल हुआ था और उसका इंतकाल होते ही उसका चेहरा गधे की शक्ल का बन गया। ये बहुत बड़ी बात थी, जानवर की तरह से चेहरा बन गया। उसका अकलौता बेटा था। बेटे ने देखा बाप की शक्ल बिगड़ गई है, फ़ौरन उसने कुआड़ बंद कर दिए, दरवाजे सब लगा दिए। कहा किसी को कैसे बुला सकता है मैयत पे बाप के, बाप का चेहरा इतना खतरनाक जानवर की तरह दिख रहा है, चादर डाल दिया जाए। घर की औरतों को सब लड़के ने समझाया, किसी को कानों कान खबर होने मत देना, हमारे बाप का इंतकाल हुआ या कुछ हुआ, घर के अंदर ही एक गड्ढा खोद देंगे और यहीं अपने बाप को दफन कर देंगे। जाहिर सी बात है, लोगों को बुलाएंगे तो लोग आएंगे, चेहरा देखेंगे और तरह तरह की बातें भी होंगी, फलां का बाप ऐसा, फलां का बाप वैसा। मैं नहीं चाहता कि मेरे मरे हुए बाप के बारे में फिर मुझे लोग ताना मारें। गड्ढा खोद करके यहीं दफन करें। वो गमगीन बैठा हुआ था लड़का, जानू में सर रख करके हिचकियां लेकर रो रहा था। अचानक उसके घर के पीछे का दरवाज़ा खुला और एक बुज़ुर्ग घर के अंदर दाखिल हुए। चेहरे पर चादर पड़ी हुई थी। सीधे आकर के वो मैयत के पास पहुंच गए। मैयत के चेहरे से चादर हटाई और अपना हाथ उसके चेहरे पर फेरा और उसके बाद चादर डाल दी। ये जो लड़का था, नौजवान, ये देख रहा था लेकिन इसकी तवज्जो नहीं थी, क्योंकि गम इतना ज़्यादा था, टेंशन इतना ज़्यादा था, जिसको कहते हैं बहुत हाई डिप्रेशन में गया हुआ था। कुछ सोचने समझने का उसके पास मौका ही नहीं था। उसने देखा वो बुज़ुर्ग करीब आए, इसने सर भी नहीं उठाया। उस बुज़ुर्ग ने पूछा रोता क्यों है, क्यों इस तरह से बैठा हुआ है। उसने कहा आपने तो देख लिया, मैं जानता नहीं कहाँ से आप अंदर आ गए, मैं तो सारे दरवाजे बंद करवा दिया था घर के। आप देख तो रहे मेरे बाप का चेहरा कैसा बिगड़ा हुआ है, मौत के बाद जानवर की शक्ल हो गई। उस बुजुर्ग ने कहा कुछ भी तो नहीं हुआ तेरे बाप को, जा देख तो सही। वो जाकर चादर हटाता है तो उसके बाप का चेहरा बिल्कुल चमकता हुआ चांद की तरह खूबसूरत, कोई बिगड़ा हुआ चेहरा नहीं। ये समझ गया कि अल्लाह का कोई फरिश्ता आया जो मेरी मदद कर लिया। किसी फरिश्ते को अल्लाह ने भेजा और उसके ज़रिए से मेरे बाप का चेहरा सही हुआ, वरना तो बिगड़ा हुआ चेहरा ही था। वो बुज़ुर्ग जाने लगे दरवाजे तक तो ये जाकर उनका दामन पकड़ लिया और कहा अल्लाह भला करे आपका, मैं आपको पहचानता नहीं लेकिन आपकी दुआ से मेरे बाप का चेहरा सही हुआ, आप बताएं तो सही अपना तारुफ। तो मुड़ करके उस बुज़ुर्ग ने कहा अना मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ। यह हुजूर के इंतकाल के 400 साल बाद का वाक़या है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 400 साल बाद का वाक़या है। वो धाड़े मार कर रोने लगा, कदमों में गिर गया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगा आका कैसी बला और कैसी उफ्ताद मेरे घर पर पड़ी, क्यों इस तरह से हुआ। हुजूर ने उठाया और कहा देख तेरे बाप का एक गुनाह ऐसा था जिससे रब नाराज़ था। तेरे बाप का एक गुनाह ऐसा था, एक बुराई ऐसी थी जिससे अल्लाह गज़बनाक था। लेकिन मेरी आदत यह है, हुजूर फरमाते, मेरी आदत यह है कि बाप का गुनाह बेटे को नहीं बताता। ऐबों पर पर्दा डाल दिया। क्या था वो नहीं बताऊंगा, लेकिन एक गुनाह था जिससे अल्लाह नाराज़ था और मरने के बाद उसका चेहरा बदल गया था। तू सही कहता है, उसका चेहरा बदला था। लेकिन ए नौजवान, तेरे बाप की एक अच्छाई ये थी कि ये उस वक्त तक बिस्तर पे सोता नहीं था जब तक 100 बार मुझ पर दुरूद नहीं पड़ता। तो जो फरिश्ता इसके पढ़े हुए दुरूद को मुझ तक पहुंचाता था, वो फरिश्ता आज मेरे तक पहुंचा और कहा गज़ब हो गया ए अल्लाह के नबी, आप पर रोज़ाना दुरूद पढ़ने वाले के चेहरे को आज अल्लाह ने बदल दिया उसके किसी गुनाह की वजह से। आप करम फरमा दें, आप रहम फरमा दें, वरना लोग क्या कहेंगे कि हुजूर पर दुरूद भी पढ़ता था और चेहरा भी जानवर की तरह बनकर गया दुनिया से। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैं उसी वक्त तेरे घर आया, देखा तो चेहरा बदला हुआ था। मैंने अपना हाथ उसके चेहरे पर रख कर अल्लाह से दुआ की, ए रब्बल आलमीन, ए क़दीर व जब्बार, तुझे तेरे नबी की मोहब्बत की कसम, ये वो बंदा है जो रोज़ाना रात तन्हाई में मुझको याद करता और दुरूद पढ़ता, तो इसके चेहरे को सही कर दे।
रब ताला ने फरमाया महबूब हाथ हटाओ, उसका चेहरा मक्का मुकर्रमा में सबसे हसीन कर दिया जाए। आता है फ़कीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दें और ख़ुद कहें मंगते का भला हो। दुरूद पाक का ये सदक़ा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वहाँ से चले गए। दो बातें इसमें समझ में आती। पहली बात तो ये है, उसका गुनाह जैसा था जो था अल्लाह का गज़ब था, लेकिन वो क्या रहमत है मेरे आका की कि बेटा दामन पकड़कर पूछ रहा है मेरे बाप ने ऐसा क्या किया था कि जिसकी वजह से उसका चेहरा बदल गया। नबी रहमत ने फरमाया मैं बाप के गुनाह बेटों को नहीं बताता, लेकिन ख़ुद दूसरी जगह पर ये फरमाते हैं, ए बेटे ए लड़के, तेरे बाप की एक अच्छी चीज़ ये थी कि वो रोज़ाना बिस्तर पे उस वक्त तक नहीं सोता था जब तक दुरूद 100 बार मुझ पर नहीं पढ़ता था। यानी नबी पाक फरमाते हैं जो अच्छाई है वो खोल करके बयान करो और जो बुराई है उस पर पर्दा डाल दिया करो। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आदत करीमा। आज इस वजीफ़े को अपना लो, दुरूद मुबारक, ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक। इमाम गज़ाली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क और हुज़ूर की मोहब्बत कैसे बढ़ती है, कैसे बढ़ती है, इश्क़ रसूल कैसे बढ़ता है? तो आपने फरमाया सबसे ज़्यादा जो दुरूद पढ़ता है उतना ज़्यादा उसके अंदर इश्क पैदा होता है, मोहब्बत पैदा होती है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ये मत समझो ये कमाने वाली चीज़ है या हासिल करने वाली चीज़ है, ये अताई होती है, अल्लाह ताला दिलों में डालता है। और वो आती कैसे? कसरत से हुज़ूर का ज़िक्र, दुरूद पाक कसरत से पढ़ते रहे, बैठते उठते अपनी ज़ुबान पर जारी करते। पूरा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुरूद है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी दुरूद है पूरा। अगर यही आदत पड़ जाए दिन भर में, क्या कहने, तुम्हारी ज़ुबान में असर पैदा हो जाए। किसी ने पूछा था अल्लामा इकबाल से, तुम्हारे शेर शायरी जो है, इकबाल की शायरी 100 साल के बाद आज भी ज़िंदा है और ऐसी है कि तन बदन में आग लगा दे, लोगों के गरम कर दे। ऐसे अशार लिखे हुए, इश्क में डूबे हुए बहुत सारे शायर तो हैं, लेकिन किसी किसी का शेर पूरे हर ज़ुबान पर जारी होता है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने, ये जहाँ चीज़ है क्या, ये इकबाल का शेर है, हर ज़ुबान पर जारी है, हर ज़ुबान पर जारी है। इकबाल ने कहा था मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। और कहा फ़ारसी में कि बमुस्तफ़ा बरसां खैश के दी हमा ऊस, गरबा ऊन रसीदी तमाम बूल हबीस, अपने आप को हुजूर के कदमों तक पहुँचा दे, इसी का नाम दीन है। और अगर वहाँ तक नहीं पहुँचा तो ज़िंदगी अबू लहब की तरह है, करीब रह कर के भी तू कुछ हासिल नहीं कर सका। ये इकबाल के अशार है। तो अशार में ये असर कहाँ से आता है? तो इकबाल से पूछा गया आपके अशार पढ़ता है कोई तो हुजूर की मोहब्बत झलकती है, तो जानते हो इकबाल ने कहा था मैंने अपनी ज़िंदगी में 1.25 करोड़ मरतबा हुजूर पर दुरूद पेशा है। सुनने में आसान लग रहा है, 1 करोड़ 25 लाख दुरूद मुबारका हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दरबार में पेश किया है। अभी मैं कैलकुलेशन करके बताता हूँ, कर लोगे 1.25 करोड़ मरतबा? आसान लगता है किसी? दिन में आप कितनी दुरूद पढ़ सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा? कुछ लोग 100 पढ़ते हो, 200 पढ़ते हो, 500 पढ़ते हो, 1000 पढ़ते हो। 1000 दुरूद मुबारका 1000 मरतबा पढ़ने के लिए आदमी का एक वक्त लगता है। चलो मैं मानता हूँ 1000 नहीं 5000 मरतबा पढ़ते हो, हर नमाज के बाद भी 1000 बार पढ़ते हो तो 5000 बार। अगर कोई बंदा 5000 बार दुरूद पढ़ता है दिन में, तो फिर महीने में जा कर के वो कितने बनते हैं? 1.5 लाख। कितने बनते हैं? 1.5 लाख बनते हैं। और साल में कितने बनते हैं? पर महीने में 1.5 लाख का मतलब साल में 18 लाख।
कितने? 18 लाख साल में। अगर 5,000 बार दुरूद कोई पढ़ता है तो साल में 18 लाख। अब 1.25 करोड़ होने के लिए कितने साल लगते हैं? वो भी उसमें एक दिन भी नागा ना किया हो, तकरीबन 7 साल, तकरीबन 7 साल तक कंटिन्यू बगैर नागा, उसमें थोड़े आगे पीछे पढ़ता रहा हो तो जा करके वहाँ पहुँचेगा। 5,000 में एक भी कम किया तो फिर आगे पीछे हो जाए। ये तो मैं एक रफली हिसाब बता रहा हूँ। और कुछ वो लोग हैं जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में करोड़ों मरतबा दुरूद पाक भेजा। अब उन्होंने ज़िंदगी को अपना पूरा वक्फ किया था हुजूर के दरबार, तब जा कर के फिर यह हासिल होता है। अब ये तो इकबाल की बात थी। इकबाल से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि 1.25 करोड़ मरतबा दुरूद हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में भेजा। इमाम अहले सुन्नत आशिक़ सादिक इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरी, उनके नातों का क्या कहना, उनकी ज़ुबान का क्या कहना। आपसे पूछा गया, मैंने पहले दिन बताया था आपको, दुरूद शरीफ पढ़ने वालों की कई कैटेगरी है। 1.25 करोड़ दुरूद पढ़ने वाला और है, 1.25 करोड़ मरतबा दुरूद पढ़ता हो काउंट करके तस्बीह ले करके, वो और है। लेकिन आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला ये उन आशिकों में से हैं जो एक दुरूद पढ़ते थे तो हुजूर का जवाब सुनते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाजिर जानकर हुजूर को, यही तो बात है कि हिंदुस्तान से हुजूर को दुरूदों में याद करते, नातों में याद करते। और जब मदीना तैयबा पहुँचे थे, उस आशिक सादिक का सफ़र भी तो देखो, हज पे गए थे अपनी माँ के साथ। ये दूसरा हज था आपका, पहला हज हो गया था तो बहुत शरीयत का पास और लिहाज रख करके जो अशार लिखते हैं आला हज़रत जब गए हज के लिए तो कहते हैं कि उनके तुफ़ैल हज भी खुदा ने करा दिया। किसके तुफ़ैल? हुजूर। उनके तुफ़ैल हज भी खुदा ने करा दिया। असले मुराद हाज़री इस पाक दर की है। मेरी असल मुराद तो हुजूर के दरबार में हाज़री की। किसी ने पूछा आपको, आला हज़रत क्या शेर कहते हो मियाँ बरेली वाले, क्या ये जायज़ है? क्या आप हज फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ के लिए आप ये कहते हैं असले मुराद हाज़री इस पाक दर की थी, फिर हज का क्या हुआ जो 5 अरकान में से एक रुकन है इस्लाम के? आला हज़रत ने फरमाया ये शेर मैंने दूसरे हज के मौके पर लिखा। पहला हज मेरे ऊपर फ़र्ज़ था, दूसरा हज नफिल था, और नफिल से बढ़ कर के हुजूर के दरबार की हाज़री। हर नफिल काम से बढ़ कर के हुजूर के दरबार की हाज़री है। मैं कह रहा हूँ कि जब मदीने तैयबा हाजिर हुए, मांगने वाले हर तरह से चीज़ें मांगते हैं, लेकिन ये आशिक सादिक दुरूदों का मजमुआ लेकर के हुजूर के दरबार में जब हाजिर हुए तो क्या कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं आपके दरबार में आया हूँ, सुना है आप ही के तो अशार है ना, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं यानी मांगने वाला हुजूर के दरबार में क्या नहीं सुनता, नहीं का लफ्ज़ हुजूर से सुनता ही। मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांग ही पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर की है। ला किसको कहते हैं अरबी में? नहीं, आपने कुछ मांगा मुझसे, अरबी में मुझे कहना है नहीं देना है तो मैं कहूँगा ला। ला, हुजूर ने कभी किसी को ला नहीं कहा, या आला हज़रत फरमाते। और फिर दूसरा उसी शेर में ना हाजत अगर की है, और हुजूर जब देते हैं तो यूँ नहीं कहते अगर सच्चा होगा तो दूंगा, अगर आशिक होगा तो दूंगा, अगर पे नहीं देते हुजूर, जैसा आया वैसा ले जा। आला हज़रत फरमाते हैं मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर की। जब यहाँ इतना मांग करके लोग ले जाते हैं, मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा, सब आला हज़रत के अशार हैं। जब उनके मांगने का वक्त आया था तो आप क्या मांगने गए थे? आला हज़रत
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को ला नहीं कहते, किसी को ना नहीं कहते, हर एक को दुनिया मांगने वाले, आखिरत मांगने वाले सब। आला हज़रत बहुत अजब सवाल लेकर गए। कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिंदुस्तान से बड़ी दूर से आपका फ़कीर आया है आपके दरबार में, और मांगना मैं ये चाहता हूँ कि दीदार तो ख्वाब में बहुत बार कराया, मैं ज़ाहिर में देखना चाहता हूँ। ये भी किसी आशिक का सवाल। हालांकि तकाज़े कानून इलाही ये है कि जो फौत हो गया उसको पर्दे पे छुपा दिया गया, लेकिन अल्लाह जिसे चाहे जो चाहे दिखा दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम बरज़ख में ज़रूर है, लेकिन अल्लाह अगर चाहे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ज़ाहिरी हालत में लोग किसी को दिखा दे। मांगते रहे लेकिन कुछ नज़र नहीं आया। सुबह से शाम हो गई, शाम से सुबह हो गई, चले गए। तब आपने वो शेर लिखा था, कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, तुझसे कुत्ते हज़ार फिरते। अपने आप को कोसते हुए कहा, कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, तू कौन सा बहुत बड़ा है कि तू हुजूर को देखने की बात कर दिया, इतनी बड़ी तमन्ना कर गया। कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, तुझसे कुत्ते हज़ार फिरते। बहुत हैं हुजूर के दरबार के, बड़े बड़े लोग हैं। जब ये शेर कहा तो फरमाते उसी वक्त कब्र रसूल से एक रोशनी नज़र आई। आला हज़रत जब देखने लगे तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी आँखों के सामने मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरे अपने जमाल और जलाल के साथ जब नज़र आए। अब एक आशिक के लिए इम्तिहान का वक्त था, जिसके लिए तड़पता रहे, जिसके लिए ज़िंदगी भर सलातो सलाम नातो मनक़बत करता रहे, जब वो चीज़ सामने आ जाए तो आदमी बेकाबू हो जाता है। क्या करूं क्या ना करूं, अभी चिमट जाऊं क्या करूं। तब फिर आला हज़रत कहते हैं, पेशे नज़र वो नौ बहार, सजदे को दिल है बेकरार। क्या कह रहे? पेशे नज़र वो नौ बहार, सजदे को दिल है बेकरार। हुजूर को देख करके कहते हैं कि सजदा करने का दिल कर रहा है। वो चेहरा, वो जमाले जहां आ रहा, जो करोड़ों लोगों को, अरे गुंबद का हुस्न ऐसा है तो हुजूर का क्या है। मदीना जाने वाले, कसम खुदा की मैं आपको कहता हूँ, उस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरा गुंबद देखते रहो तो आंखें भी मीचना भूल जाओ। अक्सर ऐसा होता है कि गुंबद पाक को देखते देखते हमारा दिल नहीं भरता, तो रसूल पाक का हुस्न क्या है। कहते हैं सजदे को दिल है बेकरार, लेकिन वो आलिम बाअमल थे। कहा रोकिए सर को रोकिए, हाँ यही इम्तिहान है। हुजूर पाक अपना जलवा दिखा करके फिर इम्तिहान भी ले रहे हैं। अहमद रज़ा की फिर इबादत किसकी करता है, अल्लाह की करता है या फिर अपने महबूब की बारगाह में सजदा कर लेता है। आला हज़रत ने सजदे से अपने आप को रोक लिया। ये वो मकाम है अज़ीज़ों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में सच्चे दिल से, ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारका में दुरूद मुबारका की कसरत करो, और यकीनन वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चाहे तो मदीने बुलाकर नवाजे, चाहे तो हमारे घर तशरीफ़ लाकर नवाजे। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं, बल्कि हम तो ये पढ़ते हैं, देखा है आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं। मेरे घर में भी हो जाए चिरागा। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में कल एक बात मैं कहते कहते कर्नाटक में था, अधूरी रह गई। बात ये थी, रमज़ानुल मुबारक का महीना था। बरसों से मेरी तमन्ना ये रहती कि किसी न किसी तरह से रमज़ान में हुजूर के दरबार में गुजारूं, लेकिन चूँकि तरावी का सिलसिला मेरा शुरू से है, 25 साल से मैं तरावी सुना रहा हूँ और ये 26वां साल है। 25वां साल सिल्वर जुबली तो जेल में मनाया, 25वीं तरावी मेरी जेल में सुनाया, 26वीं ये है अभी। ये 25 साल में हर साल ये ख्वाहिश ज़रूर रहती थी कि हुजूर के दरबार में मदीने में रमज़ान गुजारे, लेकिन तरावी की वजह से
फिर ये सोचता कि यहाँ रह कर के भी तो हुजूर का ही काम कर रहे हैं, कंप्रोमाइज़ करके चलते थे। लेकिन बीच में कुछ साल ऐसे आए कि 2-3 रोज़े शुरू के वहाँ करने का मौका मिलता था, फिर वापस आ जाता था और तरावी को कंटिन्यू करता, चौथे रोज़े से यहाँ आकर। एक बार तीसरा रोज़ा था मदीने तैयबा में, और ख्वाहिश ये थी कि अब कल सुबह जाना है वापस रोज़े के हालत में, आखिरी इफ्तारी है, इफ्तारी का सामान लेकर। इरादा ये था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में, जालियों के पास